एक घना और हरा भरा जंगल था। ऊंचे ऊंचे पेड़, रंग बिरंगे फूल और कलकल करती नदी उस जंगल की शान थे। उसी जंगल में रहती थी एक छोटी सी चिड़िया जिसका नाम था चुनकी। चुनकी कोई साधारण चिड़िया नहीं थी। उसकी आवाज़ इतनी मीठी थी कि जब वह गाती तो पूरा जंगल रुककर सुनता। सुबह सूरज निकलते ही वह पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर बैठकर गाना शुरू करती। चूं चूं ची ची, आज नया सवेरा है। उसका गाना सुनकर फूल खिल जाते, हिरन कान खड़े करके सुनते और बंदर भी शरारत छोड़कर चुप हो जाते। लेकिन जंगल की कुछ चिड़ियां इससे खुश नहीं थीं, खासकर काली चिड़िया, पीली चिड़िया और मोटी कबूतरनी। वे आपस में कहती, हर रोज यही गाना, इसे लगता है पूरा जंगल इसी का है, हम भी कम नहीं हैं। एक दिन उन्होंने तय किया कि चुनकी को चुप कराना ही होगा। मुसीबत का दिन। एक शाम अचानक जंगल का मौसम बदल गया। काले बादल छा गए, तेज हवा चलने लगी और देखते देखते भयानक तूफान आ गया। पेड़ हिलने लगे, घोंसले गिरने लगे। सारी चिड़ियां डर के मारे इधर उधर उड़ने लगीं। वही चिड़ियां जो चुनकी से जलती थीं, अब सबसे ज्यादा डर गईं। उनके बच्चे रोने लगे, घोंसले टूट गए, अब क्या होगा, हम कहाँ जाएं? सब चिल्लाने लगीं। गाने की ताकत। चुनकी भी डर गई थी, लेकिन उसने अपने दिल को मजबूत किया और धीरे से बोली, डरने से कुछ नहीं होगा, मुझे वही करना होगा जो मुझे आता है। उसने आंखें बंद की और बहुत धीमी, प्यारी और शांत आवाज में गाना शुरू किया। उसका गाना इतना सुकून भरा था कि हवा की तेजी कम होने लगी। डरी हुई चिड़िया उसके पास आकर बैठने लगी। बच्चे चुप हो गए। धीरे धीरे तूफान थम गया, आसमान साफ हो गया और चांद निकल आया। सच्चाई की जीत। सब चिड़ियां चुनकी के पास आईं। काली चिड़िया ने शर्म से सिर झुका लिया और बोली, हमें माफ कर दो चुनकी, हम तुमसे जलते थे, लेकिन आज तुमने हमारी जान बचा ली। चुनकी मुस्कुराई और बोली, अगर मेरी आवाज़ किसी के काम आ जाए तो इससे बड़ी खुशी क्या हो सकती है। उस दिन से पूरा जंगल चुनकी का सम्मान करने लगा और सबने सीख लिया, सीख ईर्ष्या छोड़ो, अच्छाई अपनाओ, क्योंकि सच्ची कला और सच्चा दिल हमेशा सबका भला करता है।